साथियों, जिन भी साथियों ने रेलवे के अंदर ग्रुप डी का फॉर्म भरा था तो उन सभी के एडमिट कार्ड आपके आ चुके हैं। जी हाँ साथियों, आपके जो ग्रुप डी के हैं एग्जाम है वो आपके 27 नवंबर से लेकर 16 जनवरी 2026 तक होगी। जी हाँ साथियों, 27 नवंबर से लेकर और आपके 16 जनवरी 2026 तक आपके पेपर होंगे। तो 23 तारीख के आपका जो है एक्टिव हो जाएगा एडमिट कार्ड निकलने। तो जो भी साथी जिन्होंने ग्रुप डी का फॉर्म भरा था वे अपने एडमिट कार्ड 23 तारीख के बाद निकलवा सकते हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आप सभी अपना समय पर एडमिट कार्ड निकलवा सकें। धन्यवाद।